بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فعن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت رواه البخاري. حمد و صلاۃ کے بعد یہ اربعین نویہ کی ہماری آج بیسویں حدیث ہے جو سائز کے اعتبار سے تو بڑی چھوٹی حدیث ہے لیکن ان جوامع الکلم میں سے ہے جن کا لفظ تو بہت ہی مختصر ہے لیکن معنی کے اعتبار سے یہ بہت ہی عظیم حدیث ہے. اس حدیث کے راوی ابو مسعود عقبہ بن عمر الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ اپنی کنیت سے مشہور ہیں. ابو مسعود نام ان کا ہے عقبہ بن عمر الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کو بدری اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ بدر میں سکونت پذیر تھے، حالانکہ انہیں غزوہ بدر میں شریک ہونے کا موقع نہیں ملا ہے اور احد کی لڑائی سے یہ دیگر غزوات میں شریک ہوئے ہیں. مشہور صحابی ہیں ابو مسعود، اپنی کنیت سے مشہور، جیسے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی کنیت سے مشہور ہیں، ایسے ہی یہ بھی صحابی اپنی کنیت سے مشہور ہیں. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولى، کہ پہلی نبوتوں کے کلام میں سے جو بات لوگوں تک پہنچی ہے اس میں سے ایک یہ ہے کہ جب تمہیں شرم نہ ہو تو جو چاہو کرو. یہ بڑی قیمتی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سابقہ امتوں سے یہ بات نسلاً بعد نسل، یعنی وراثت سے چلی آ رہی ہے. یہ عظیم بات کہ اگر انسان بے شرم ہو، بے حیا ہو تو جو چاہے کرے. میرے بھائی، یہ اس حدیث کا مفہوم ہے. ترجمہ آپ نے سنا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پہلی نبوتوں کے کلام میں سے جو بات لوگوں تک پہنچی ہے اس میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ جب تمہیں شرم نہ ہو تو جو چاہو کرو. یہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے. اس حدیث سے میرے بھائیوں حیا کی اہمیت اور فضیلت کا پتہ چلتا ہے کہ شرم اور حیا کتنی عظیم دولت ہے. شرم و حیا، میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ ایمان کا ایک عظیم شاخ ہے، ایک عظیم حصہ ہے. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شرم، جو قابل تعریف شرم ہے، اس کے یہ پورا کا پورا خیر کو شامل ہے. یعنی حیا دار انسان سے خیر ہی کا انسان امید کر سکتا ہے، خیر ہی خیر اس سے ملے گی. اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ پچھلی شریعتوں میں بھی ان کی فضیلت، حیا کی فضیلت بیان کی گئی ہے. اور یہ ایسی نعمت ہے جس انسان کو مل جائے حیا، یہ ایسی دولت یا ایسی نعمت ہے جس بھی بندے کو اللہ رب العالمین یہ دولت دے دے تو انسان کو یہ حیا برائیوں سے روکتی ہے اور حقداروں کے حق کو ادا کرنے میں کوتاہی و غفلت سے بچاتی ہے. اور اچھے اچھے اخلاق، بہترین اخلاق پر یہ حیا ابھارتی ہے اور انسان کو برائیوں سے، رذائل سے، گھٹیا اخلاق سے انسان کو یہ حیا روکتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک باقرہ عورت، پردے دار عورت سے کہیں زیادہ اللہ علیہ وسلم باحیا تھے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی چیز کو ناپسند کرتے تھے تو اس کے آثار، اس کی نشانیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نمودار ہو جایا کرتے تھے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باحیا تھے اور حیا ہی کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی رذائل اور گھٹیا اخلاق سے ہمیشہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دور کر رکھا تھا. میرے بھائیوں، حیا کے تعلق سے اس حدیث کے اندر جو بات ذکر کی گئی ہے، اہل علم نے اس کے تین مفہوم بتائے ہیں. ایک مفہوم اس کا یہ ہے کہ جو انسان، ایک تو مانا ہے کہ اس میں دھمکی دی گئی ہے، وعید دی گئی ہے کہ جو انسان شرم نہیں کرتا ہے، اور اے انسان اگر تو بے شرم ہے تو اپنی بے شرمی دکھا دنیا کے اندر، غلط اخلاق اپنا، لیکن یاد رکھ اللہ تعالیٰ اسے تجھے اس کا ضرور بدلہ دے گا.
तुझे इसका अंजाम झेलना पड़ेगा। गोया कि ये वईद दिखा सुनाई जा रही है, ये धमकी दी जा रही है अल्लाह के नबी सल्लम की तरफ से कि जो इंसान बेहया है, बेशर्मी करता है, गलत अखलाक अपनाता है, ऐसे इंसान को अल्लाह की तरफ से वईद है कि अल्लाह ताला उसे सजाएं देगा और उसे अल्लाह ताला उसकी गिरफ्त करेगा। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इसका एक मफहूम यह कि खबर दी जा रही है, खबर दी जा रही है कि जो इंसान बेहया होता है, जो इंसान बेशर्म होता है, वो अंजाम के बारे में नहीं सोचता है, जो चाहता है कर लेता है। तो गोया कि ये बेहया आदमी के ताल्लुक से खबर दी जा रही है हदीस के अंदर कि बेहया आदमी कुछ गौर फिक्र नहीं करता है और जो चाहता है मन में वो कर जाता है। इसी तरीके से एक मफहूम इसका ये भी अहले इल्म ने बताया है कि इसका एक मफहूम यह है कि इंसान जब कोई काम करना चाहे तो उसे परख ले कि क्या इस बात से शर्म करनी चाहिए, अगर है शर्म वाली चीज है तो उस काम को छोड़ दे, बेशर्मी वाली चीज है तो उसको छोड़ दे, और अगर शर्म की बात नहीं है, अच्छी चीज है जिस पर इंसान को शर्म नहीं आनी चाहिए, तो गोया कि इस पे उभारा जा रहा है कि आप इस काम को कर लीजिए और इसके बारे में ना सोचिए। जैसे बहुत सारी चीजें होती हैं कि ये शरीयत का एक हिस्सा है, लेकिन लोग मारे शर्म के कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे, करना छोड़ देते हैं। तो इंसान को ऐसी चीजों की फिक्र नहीं करना चाहिए। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इस हदीस से यह भी पता चला कि हया की दो किस्में हैं। एक वो हया जो काबिले तारीफ है, काबिले तारीफ हया अगर इंसान के पास है तो ये इंसान के अच्छे अखलाक की पहचान है और तमाम अंबिया की खसरत है, तमाम सलफ़े सालेहीन नेकोकार परहेजगार मुत्तकियों की ये रविश और आदत और रास्ता है, पहचान है। एक मुसलमान को बाहया होना चाहिए, शर्म वाला होना चाहिए, बेहयाई से बेशर्मी से एक मुसलमान को हमेशा इज्तनाब और परहेज करना चाहिए। इसी तरीके से मेरे भाइयों, हया इंसान जो करता है उसकी दो किस्में हैं। जो हयाए महमूद है, अल्लाह से हया करना, यानी अल्लाह से हया करने का मतलब यह है कि इंसान जहां अल्लाह ताला उसे देखना चाहता है वहां पर वो दिखे। जैसे मिसाल के तौर पर बाजमात मस्जिदों में नमाज अदा करना ये अल्लाह को पसंद है, अल्लाह वहां पर हमको देखना चाहता है, तो ये हमारे शर्म का तकाजा है कि वहां पर हम जाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगर हमें साहिब हैसियत बनाया है, मालदार बनाया है, हमारे ऊपर जकात वाजिब है, तो हम वहां पर जकात दे, ये शर्म का तकाजा है। ऐसे मेरे भाइयों, जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें रोका है कि फला जगह मुसलमान को नहीं दिखना चाहिए, शराब के अड्डे पर, जुए के अड्डे पर, जिनाकारी की जगहों पर, गलत काम पर, अल्लाह नहीं चाहता है कि एक मुसलमान, एक नेक बंदा या कोई भी अल्लाह का बंदा वहां दिखे, तो ये भी हमारे अल्लाह से शर्म का तकाजा है कि वहां पर हम ना दिखें। तो गोया कि शरीयत पर अमल करना ये शर्म के अंदर दाखिल है, हया का तकाजा है। एक मुसलमान को अगर वो अल्लाह से हया करता है, अल्लाह से शर्म खाता है, तो अल्लाह के अहकामात को, अल्लाह के अवामिर को बजा लाए और जो चीजें अल्लाह ताला ने उसके ऊपर हराम किया है, उससे जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे रोका है, उससे अपने आप को बचा के रखे, दूर रखे, ये हया का तकाजा है। ऐसे मेरे भाइयों, लोगों से हया करना ये भी है मेरे भाइयों कि हर वो काम जिस पर लोग उसे बुरा भला कहेंगे या वो मजमूम अमल है, काबिल मजम्मत काम है या मायूस समझा जाने वाला काम है या कोई भी गुनाह का काम हो, हर गुनाह काम से अच्छे अकल दानिश वाले लोग जिन्हें अल्लाह ताला ने अकल सलीम से नवाजा है और वो दीन इस्लाम को मानने वाले हैं, वो हर गुनाह को गलत समझते हैं, तो गुनाह के काम से या जो भी चीजें मजमूम है, मायूब काम है लोगों की नजर में, उससे भी इंसान को बचना चाहिए। और ऐसे ही खवारिज मुरूवत, यानी जो आपके समाज के अंदर या आपके मुआशरे के अंदर जिसे बुरा समझा जाता है, इस्लाम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है लेकिन शरीयत में उसको या समाज के अंदर उसको बुरा समझा जा रहा है, तो आप वो काम ना करें। मिसाल के तौर पर कोई आदमी यहाँ सऊदी अरब में या गल्फ कंट्री में रह रहा है, यहाँ पर लोग शिमाग पहनते हैं या इसी तरीके से सौप पहनते हैं, अब हम देहात में जाएं जहाँ पर लोगों का ये मिजाज नहीं है, तो ये चीज़ क्या है, अच्छी चीज़ नहीं है। या बाजार में आप खाना खाएं, चलते फिरते खाएं
और गाड़ी या साइकिल चला रहे हैं, मोटरसाइकिल चला रहे हैं, वहाँ पर खाना क्या खाएं और पानी पिए, ये सब खवारी में मुरूवत में दाखिल है। इन तमाम चीज़ों से भी एक मुसलमान को बचना चाहिए। और एक हया है, मजमूम हया, जिसको खजल कहा जाता है अरबी जुबान के अंदर, जो काबिले तारीफ नहीं है। मिसाल के तौर पर इनका कोई का इंसान गलत काम कर रहा है, अब आप मारे शर्म के उसको ना रोकें, हालांकि आप उसको रोक सकते हैं, आप उसे मना कर सकते हैं, आपके अंदर वो पावर है, सलाहियत है, लेकिन मारे शर्म के आप उसको नहीं मना कर रहे हैं, तो ये शर्म काबिले तारीफ नहीं है, ये शर्म क्या है, काबिले मजम्मत है। इस शर्म का इंसान को अपनाना नहीं चाहिए। ऐसे मेरे भाइयों, कोई इंसान नमाज पढ़ रहा है और नमाज के दौरान उसका वजू टूट जाए, हवा खारिज हो गई, अब वो मारे शर्म के लोग क्या कहेंगे, नमाज वैसे ही पढ़ ले, तो जाहिर सी बात है कि ये शर्म जो इंसान कर रहा है ये काबिले तारीफ नहीं है, ये मजमूम है, ये कभी शर्म है, इसकी मजम्मत इस्लाम के अंदर की गई है। दीन और शरीयत के मामले में शर्म व हया नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर कोई आदमी अपने समाज के अंदर और अपने मुआशरे के अंदर, इसलिए अपने समाज और माशरे के अंदर इसलिए टखने से ऊपर कपड़ा नहीं पहन रहा है कि लोग उसको बुरा समझेंगे, उसको गलत समझ रहे हैं, इसलिए क्या है, वो टखने से ऊपर कपड़ा नहीं पहन रहा है, नीचे पहन रहा है, तो ये काबिले मजम्मत शर्म है, इसकी कोई दीन के अंदर गुंजाइश नहीं है। ऐसे मेरे भाइयों, कोई इंसान दीनी मालूमात जो उसकी ज़रूरत का हिस्सा है, जिस पर अमल करना ज़रूरी है, लेकिन वो बंदा मारे शर्म के वो पूछता ही नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर कि बीवी से हम बिस्तरी करना रमजान के महीने के अंदर रोजा रखने की हालत में, इससे हमारा रोजा तबाह हो जाएगा, लेकिन इंसान मारे शर्म के नहीं पूछता है और पूरे रमजान इसे गुजार देता है, जब दिल कहा बीवी से हम बिस्तरी कर लिया, सोहबत कर लिया। या ऐसे मेरे भाइयों, शरीयत की कोई भी जानकारी, कोई भी मालूमात है, इंसान मारे शर्म के नहीं पूछ रहा है, तो ये काबिले तारीफ शर्म नहीं है। तो काबिले तारीफ शर्म वो है जो अल्लाह के अहकाम पर और अल्लाह की शरीयत पर अमल हो और अच्छे अखलाक को अपनाने वाली चीज़ हो, तो उसमें इंसान शर्म करे। रज़ाइल से, बद अखलाकी से, बुरे अखलाक से अगर इंसान दूर रहता है तो ये काबिले तारीफ शर्म है, और ऐसे शर्म पर इस्लाम ने उभारा है, बल्कि यही इस ईमान का एक अहम शाख है, ब्रांच है, और अल्लाह के नबी ने ऐसी ही शर्म के बारे में फरमाया है कि ऐसी शर्म और ऐसी हया हमेशा खैर ही लाती है। लिहाजा एक मुसलमान को बाहया होना चाहिए दीन के मामले में, शरीयत के मामले में, अच्छे अखलाक के मामले में और अच्छी चीज़ों के मामले में और हराम चीज़ों के से बचने के मामले में और रज़ाइल और गलत चीज़ों से बचने के मामले में, और अलबत्ता ऐसी चीज़ों से जो इंसान के शरीयत के अंदर नक्श पैदा करने वाले हों या इंसान के अखलाक के अंदर नक्श पैदा करने वाले हों, ऐसी चीज़ों से इंसान को शर्म कतान नहीं करना चाहिए, ऐसी चीज़ों से इंसान को बचना चाहिए। तो मेरे भाइयों, ये बड़ी अजीम हदीस है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इस पर उभारा है और फरमाया कि ये साबिका उम्मतों और अंबिया से ये मामला चला आ रहा है, लिहाजा इसमें हमें जो तालीम दी गई है कि हया इंसान को बदखुलकी से, बेहयाई से और बुरे अखलाक से रोकती है, और जो इंसान बेशर्म होता है, बेहया होता है, वो जो भी चाहता है, जो मर्जी आती है कर लेता है। और याद रखें मेरे भाइयों, बेहयाई ही की वजह से इंसान जहरी तौर पर और खुल्लम खुल्ला गुनाहों का इर्तिकाब करता है। जब इंसान बेशर्म हो जाता है तो लोगों के सामने सिगरेट पीता है, लोगों के सामने इंसान दाढ़ी छिड़वा देता है, लोगों के सामने इंसान तंबाकू खाता है, लोगों के सामने इंसान जिना तक कर लेता है, लोगों के सामने इंसान बहुत सारे खुराफात कर लेता है। इसलिए इंसान को इन तमाम चीज़ों से बचना चाहिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।